टीवी जगत की तमाम खबरों के लिए नाटक की दुनिया को तुरंत सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं दोस्तों। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल नाटक की दुनिया में, जहां पर मैं आपके साथ आपकी दोस्त और आपकी होस्ट प्रिया लेकर हाजिर हूँ सीरियल बैरिस्टर बाबू की अपकमिंग ट्रैक की डिटेल लेकर। तो गाइस, बैरिस्टर बाबू के आने वाले अपकमिंग ट्रैक में मल्लिका जी आने वाली है और ये मल्लिका जी होने वाली है बटुक रॉय चौधरी की गर्लफ्रेंड। भाई अब क्या करेगा बटुक, एक तरफ अनिरुद्ध बन के बॉन्दिता का पति बना हुआ है तो वहीं दूसरी तरफ अब उसकी गर्लफ्रेंड आ गई है रॉय चौधरी हवेली में। गाइस बहुत ही ज्यादा एंटरटेनिंग होने वाला है बैरिस्टर बाबू का आने वाला एपिसोड। तो हम आपको बता दें कि आगे आने वाले ट्रैक में मल्लिका की एंट्री होगी रॉय चौधरी हाउस में और मल्लिका आते ही पति बाबू यानी कि हमारे बटुक रॉय चौधरी को पीछे से बहुत ही प्यारा सा हक देगी और उसके बाद से उसे डार्लिंग वार्लिंग और मिस यू बेबी बेबी करती हुई नजर आएगी। और ये नजारा देखकर ना तो त्रिलोचन काका को अच्छा लगेगा और ना ही बॉन्दिता को। बॉन्दिता तो इतनी ज्यादा चढ़ जाएगी कि बॉन्दिता उस लड़की का हाथ पीछे खींच के कहेगी, कौन हो तुम और किस हक से, किस रिश्ते से तुम मेरे पति बाबू से गले मिल रही हो। अब यहाँ बट्टू के तो होश उड़ गए हैं। तभी यहाँ पर वो लड़की मल्लिका कहती हुई नजर आती है कि ये मेरा बॉयफ्रेंड है बट्टुक की गर्लफ्रेंड हूँ मैं, बटुक रॉय चौधरी की। अब यहाँ पर बॉन्दिता कंफ्यूज हो गई है कि ये पति बाबू को बट्टुक क्यों कह रही है, बट्टुक क्यों पुकार रही है। अब ऐसा ना हो कि बटुक रॉय चौधरी का सच जो है वो बाहर आ जाए कि ये जो है बॉन्दिता का पति बाबू नहीं है। देखते हैं कि अब मल्लिका आई है तो क्या क्या नया बवाल करेगी और कैसे बॉन्दिता के सामने मल्लिका और बटुक रॉय चौधरी का भांडा फूटेगा। वेल, देखना तो ये भी दिलचस्प होगा कि अब जब पति बाबू बन चुके हैं हमारे बॉन्दिता के बटुक रॉय चौधरी, तो बॉन्दिता को कैसा लगेगा बटुक का मल्लिका के साथ, यानी अपने पति बाबू का मल्लिका के साथ दोस्ती वाला रिश्ता रखना, उसके साथ घूमना फिरना, हंसना खेलना, लवी डवी बातें करना, इन सब से बॉन्दिता कितनी चिढ़ती हुई नजर आएंगी और कैसे जो है वो मल्लिका को सबक सिखाएगी। देखना बेहद दिलचस्प होगा क्योंकि अब यहाँ से जो है शो में बहुत ही ज्यादा एंटरटेनिंग पॉइंट आ चुका है। तो इस एंटरटेनिंग पॉइंट को देखने के लिए आप लोग कितने ज्यादा एक्साइटेड है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। टीवी जगत की तमाम खबरों के लिए नाटक की दुनिया को तुरंत सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं दोस्तों।